ये 70 साल की बुढ़िया रोज रस्सी के सहारे से उठती है और बुढ़िया के साथ साथ इसका पति भी डेली इस गैजेट की मदद से सॉक्स पहनता है और शर्ट के बटन इस अजीब से गैजेट की मदद से लगाता है। लेकिन बात करें दादी जी की तो ये भी कपड़े जुगाड़ी तरीके से पहनती है। लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा। लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ शराब, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। अंत में ये बूढ़ा आदमी दीवार में गैजेट लगाकर बहुत आसानी से स्विमिंग पूल